दोस्तों ऐसा प्रॉब्लम दिखाने जा रहा हूँ जिसके वजह से लोग अपनी बाइक का इंजन खुलाते हैं लेकिन फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता आता है। और पैसा कितना खर्चा होता है, मान लीजिए एक इंजन बनाए 5 रुपये लगा दिए, लेकिन मात्र हम 200 रुपये में सही हो जाएगा आवाज़। 5,000 लगा दिए सही नहीं होगा, लेकिन मात्र हम 200 में आ जाए। देखिए 1 2 और इस बाइक में प्रॉब्लम है, 3 प्रॉब्लम है। अब 3 प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होगा, मात्र हम 150 से 200 रुपये खर्चा कीजिएगा, आपकी जो साउंड है पूरी तरीके से खत्म हो जाएगी। सबसे पहले मैं इसका साउंड सुनाता हूँ कि अभी ये साउंड किस तरीके से आ रही है, और उसके बाद पूरा तरीका से आपको सामने सही उसको करके हम दिखाएंगे। और इस बाइक के बिना इंजन खोले हुए इसका इंजन का साउंड भी आपको सुनाएंगे, पूरा बेहतरीन निकलेगी। अभी इसको हम चालू करते हैं, उसके लिए हमारी बाइक गियर में न्यूट्रल कर दिए। अभी ये 2 साइलेंसर खराब हो चुका है और ये साइलेंसर किस तरीके से आता है हम आपको सुनाते हैं। सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, हम माइक नहीं लगाए हैं तो हमको मोबाइल जो है पास में करना पड़ेगा। तो दोस्तों वही बाइक है जिसका कि मैं साउंड सुनाने वाला था। इसका साउंड बहुत ही अजीब आ रहा था और हमारे पास माइक नहीं होने की वजह से साउंड क्लियर नहीं सुनाई दे पा रहा था, इसलिए मैं आपको नहीं सुनाया हूँ। लेकिन इस वीडियो में दोस्तों दिखाऊंगा कि मैं साइलेंसर को किस तरीके से सही कराता हूँ और साइलेंसर में आवाज़ आता है तो कैसे दोस्तों सही करना चाहिए। अगर आपकी बाइक में साइलेंसर में बहुत ज़्यादा आवाज़ आता है या चलने पर इंजन से लगता है कि बहुत ज़्यादा शोर कर रहा है तो इंजन का आवाज़ नहीं होता। अगर बाइक को स्टार्ट किया नॉर्मल स्टार्ट से जैसे तो आवाज़ तरतरा रहा है तो समझिए आपकी बाइक के जो साइलेंसर वो ख़राब हो चुकी है। तो यहाँ पे देख लीजिए हम 3 साइलेंसर बनवा रहे हैं। किस तरीके से साइलेंसर को बनाया जाता है उस वीडियो में दोस्तों देख के अपनी साइलेंसर को आप इजीली गैस वेल्डिंग से बनवा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए उसके अंदर छोटी सी जाली लगी रहती है और बाहर क्या करता है, बाहर की जाली को चीरना पड़ता है और अंदर का जो जाली है उसको बंद करना पड़ता है। तो यहाँ पे सीधी सी बात है, आपको क्लियर दिख रहा होगा कि वेल्डिंग किस तरीके से होता है और किस तरीके से कराया यहाँ पे जा रहा है। तो यहाँ पे तीनों साइलेंसर में सेम मेथड से और सेम पोजीशन से मतलब सेम चीज़ें को करके उसको सही किया जाता है। तो सबसे पहले क्या हो रहा है, आगे का जो उसका मुंह है वहाँ पे उसका जो पाइप लगा रहता है अंदर से टूट जाता है, वहाँ पे वेल्डिंग हो रहा है। अभी इसका नीचे होगा और फिर इसका पीछे होगा। 3 जगह करने के बाद साइलेंसर जो है 100% सही हो जाएगा। चलिए वीडियो में बन रही है और कंप्लीट वीडियो देखिए ताकि आपको भी नॉलेज मिले इसके बारे में और अपनी बाइक का साइलेंसर सही करा पाए। मैं वीडियो को लास्ट में दिखाऊंगा, इस तीनों बाइक में कस के पूरा टक आवाज़ निकलेगी जो बहुत ज़्यादा आवाज़ इसका ख़राब होकर रखा है। जबकि बाइक का इंजन का काम भी हुआ है लेकिन उस चीज़ से कस्टमर खुश नहीं है। क्यों? क्योंकि बाइक के इंजन में साउंड आ रहा है, साइलेंसर से साउंड आ रहा है। तो वीडियो में बन रही है, कंप्लीट वीडियो को जरूर देख के जाइएगा। इस वीडियो में काफ़ी आपको हेल्प मिलने वाला है बाइक रिलेटिव। तो दोस्तों यहाँ पे सिटी 100 का जो साइलेंसर है वो पूरा टकाटक बन चुका है, यानी ओके चुका। देख लीजिए कहाँ कहाँ पे वेल्डिंग हमने करा के रखा है, गैस वेल्डिंग। और यहाँ पे 100 से 150 रुपये इसमें आपका खर्चा आएगा। अभी हम कराने हैं पैशन प्रो को, तो ये पैशन प्रो का साइलेंसर बना है। उसके बगल में रखा है अपाची 4V 160 का साइलेंसर। ये तीनों साइलेंसर में बहुत ज़्यादा आवाज़ है और इसके वजह से कस्टमर बहुत ज़्यादा नाराज़ है क्योंकि बाइक में इंजन में काफ़ी पैसा लगा दिए लेकिन फिर भी साउंड सही नहीं हो रहा है। तो इस वीडियो में देखिए और कंप्लीट समझिए और अपनी बाइक का इंजन का जो साउंड है, साइलेंसर का साउंड है, काफ़ी पुराना हो चुकी है, नया हुआ है, आवाज़ आ रहा है, तो इसको आप इजीली सही करा सकते हैं बिना कोई तामझाम का। तो यहाँ पे देखिए ये पैशन प्रो का साइलेंसर ए बन रहा है, पैशन प्रो का साइलेंसर बन रहा है। आगे की तरफ इसका यहाँ पे 3 वेल्डिंग नहीं हुआ क्योंकि पैशन प्रो का जो साइलेंसर काफ़ी छोटा रहता है, लेकिन सिटी 100 और अपाची 4V का जो साइलेंसर है काफ़ी बड़ा और लंबा रहता है, इसलिए वो उसमें 3 वेल्डिंग मारना पड़ता है। तो चलिए यहाँ पे लगभग वेल्डिंग हो चुका है। मैं बाइक का साइलेंसर को कस का आपको आवाज़ सुनाता हूँ। और साइलेंसर में तीनों एक ही मेथड से काम हुआ। देखिए एक होल हुआ हमारा यहाँ पे, एक होल हुआ यहाँ पे, होल नहीं हुआ यहाँ पे छेद करके उसको फिट कर वेल्डिंग किया गया है। सेम मेथड इसमें भी अपनाया गया है। देखिए यहाँ पे सेम चीज़ है और सेम चीज़ उस भी बाइक में हुआ है सिटी 100 में। और यहाँ पे दिखाते हैं एक 4V का साइलेंसर है जो बहुत काफ़ी आवाज़ कर रहा था, जबकि इस बाइक में ब्लॉक किट यहाँ पे नया चेंज हुआ है। अगर नया चेंज करने के बाद भी इसमें साउंड आ रहा था तो कस्टमर इस चीज़ से परेशान होगा कि हमारी बाइक में ब्लॉक किट तो चेंज हुआ है, फिर साउंड किस चीज़ का आ रही है, तो भी हम इस वीडियो में आपको दिखा देते हैं। इसको कस के हम चेक करेंगे। देखिए सेम मेथड जो हर साइलेंसर में हम लोग अपनाते हैं जिसकी वजह से साइलेंसर सही हो जाता है। देखिए और कितना मैकेनिक भाई बोलते हैं कि नहीं साइलेंसर चेंज कर दीजिए, तो भाई साइलेंसर बहुत ज़्यादा महंगा आता है। देखिए
यहाँ पे और यहाँ पे सभी जगह पर छेद करके उसको थोड़ा यहाँ पे देखिए थोड़ा इसको दबाव दिया गया है, यहाँ पे जल जाता है, वो ढीला जाता है, वो बढ़ जाए। देखिए उसके लिए तभी क्या करते हैं, तीनों साइलेंसर को फटाफट से कसते हैं और आपको बाइक को साउंड सुनाते हैं। सबसे पहले हम उस सिटी नेट का बाइक का साउंड सुनाते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा शोर कर रही थी। अभी जब 2 बाइक हम खोले थे तो आपको पता नहीं, लेकिन उस बाइक का क्लियर है कि बहुत ज़्यादा साउंड आ रही थी। तो अभी उसको हम चालू करके उसका साउंड सुनाते हैं। अभी हमने इस बाइक को चालू कर दिया और ये बाइक चालू है। स्टार्टर लेते हैं इसका। तो अभी इस इंजन में यहाँ से कोई भी साउंड नहीं आ रहा, सिर्फ यहाँ से फुफुराहट साउंड हुआ, क्योंकि यहाँ पे प्रदूषण जो रहता है इसका निकाला गया है। और यहाँ पे देखिए कहीं भी इस इंजन में नहीं साइलेंसर में साउंड आ रहा है। तो अभी दोनों साइलेंसर को कसते हैं और दोनों साइलेंसर का आपको साउंड सुनाते हैं।